हेलो गाइस, वेलकम माय ब्लॉग। आप सब कैसे हैं? आज देखिए मौसम कितना सुहाना है, एकदम कोहरा छाया हुआ है। ये देखिए वो से एकदम कोहरा छाया हुआ है। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा। देख रहे हैं मौसम कितना कोहरा छाया हुआ है। मौसम बहुत ही सुहाना है, बहुत ही अच्छा है। देखिए ठंड के मौसम में फ्लावर भी कितने खूबसूरत आते हैं। बहुत सारे रोज़ खिले हुए थे, कुछ तो निकाल लिए पूजा के लिए, कुछ है। इतना सुंदर सुंदर है फ्लावर। मैंने ब्लॉग में डाला है, रील्स में। ये चीज़ है। आज तो धूप का नामो निशान नहीं है। ये दिसंबर है, ये लास्ट साल। ये तुलसी माता है हमारे। तो आज धूप का नामो निशान नहीं है। ठंड ही ठंड है, काफ़ी ठंड है। ये है डालिया। डहलिया कोई कहता है, कोई डालिया देता है। अभी कली नहीं, एक में कली आ रहा है। देखिए किस कलर का आता है। वैसे तो डिफरेंट डिफरेंट कलर है, लेकिन ये पता नहीं कौन सा कलर है। अब तो ये जब ये खिलेगा, ओपन होगा, तभी पता चलेगा। और ये वाला तो हेल्दी पौधा नहीं था, तो सूख गया। और भी बहुत सारे फूल्स है, प्लांट्स है इसमें लगे हैं, लेकिन ये गेंदे का है। ये गेंदे वाला है। कौन सा फूल है पता नहीं, इसमें तो अभी फूल आए नहीं है। तो ये हमारा है, ब्लॉक है। इधर है हज़ारिया गेंदा कहलाता है ये हज़ारिया गेंदा है। इसमें हज़ारों आते हैं। छोटे से प्लांट में देखिए कितने कितने पौधे आ रहे हैं। तो हम इस तरह का पौधा है। ये देखिए वाइट रोज़ है। फूल देखने के बाद तो मन ही खुश हो जाता है। बहुत मेहनत लगता है एक फूल को उगाने में। कितना खूबसूरत लग रहा है। मन तरोताज़ा हो जाता है जब गमले में फूल लग जाते हैं, तो बहुत ही अच्छा है। ये थोड़ा सा कम हो गया है। अपराजिता है, ये कम हो गया है। ये जैस्मिन है, इस पे फूल कम आ रहे हैं। ये कलियाँ ली हुई है, ये देख रहे हैं, ये कलियाँ ली हुई है। और एक चीज़ दिखाते हैं आपको। ये हमारा पान पत्ता देखिए, कितने बार हमने लगाया और कितने बार ये सूख गया गर्मी की वजह से। इस बार ठान लिए थे कि इसको लगाएंगे। इतना ऊपर तक तो चला गया। देखिए नीचे से देखिए, ये ऊपर तक है। ये है, और ये हमारा मनी प्लांट्स है। हेल्दी नहीं है, पता नहीं क्यों। पानी तो डाल रहे हैं। ये तो गर्मी में बहुत खूबसूरत हो गया था, बड़े बड़े पत्ते आ रहे थे, लेकिन सूखने के बाद फिर नया फिर निकला, तो फिर थोड़ा सा वो है। ये देखिए, इसको तोरई या नेनुआ कहते हैं हम लोग के भाषा में। आप लोग क्या कहते हैं हमको नहीं पता। इसको नेनुआ या तोरई कहते हैं। तो ये सूख गया है, और ये बहुत बड़ा बीज के लिए हो गया है। दो है, इतना बड़ा बड़ा नेनुआ है ना, तो इसको रख दिए हैं बीज के लिए। और ये प्लांट सूख गया है। कद्दू था, ये सूख गया है। उसमें है धनिया लगा है, ये टमाटर लगा है। यही है हमारा। और एक बार फिर आपको मौसम का दर्शन करा रहे हैं। देखिए कितना कोहरा छाया हुआ है। बिल्कुल एकदम धूप नहीं, कोहरा ही कोहरा है। देख रहे हैं।
एकदम कोहरा है, मौसम बहुत खूबसूरत है। ओके गाइस, बाय बाय।